एक और नई वीडियो के साथ। कफलेट सिरप हिमालय कंपनी की आती है। कैसी भी खांसी हो, कफ वाली मलगम आता हो, तो भाई 2-2 ढक्कन सुबह शाम पीनी है गर्म पानी के साथ। हिमालय कफलेट 110-115 रुपए की मार्केट में आराम से मिल जाएगी। भाई सर्दियों में अक्सर कफ वाली खांसी तो हो जाती है, तो इसलिए कफलेट सिरप ही लेना, अच्छा रिजल्ट है।